कैसोबरी कैसोबरी दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पक्षी होता है। ज्यादातर ये पक्षी झुंड में पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें एक सामाजिक पक्षी भी कहते हैं। दिखने में बेहद ही आकर्षित लगते हैं, लेकिन इनके आकर्षण से थोड़ा हटकर अपने हिंसक और गुस्सा प्रवृत्ति के कारण ये कई बार मनुष्यों पर भी हमला कर देते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कैसोबरी पक्षी अब तक कितने इंसानों का शिकार कर चुके हैं। इनकी लंबाई की बात करें तो ये लगभग 2 मीटर के होते हैं, वजन 60 केजी का होता है और इनकी रफ्तार 50 किलोमीटर पर आवर की हो सकती है। आपको जानने के लिए बता दूं कि ये पक्षी ऑस्ट्रेलिया के वर्षा वन में पाया जाता है, जिसे वर्षा वन का संरक्षक भी कहा जाता है। इनका साइंटिफिक नेम कैसुवारियस है और आपको जानने के लिए बता दो दोस्तों कि इन्हें द किलर डेंजरस बर्ड भी कहते हैं। सो गाइस, कैसी लगी हमारी इन्फॉर्मेशन? अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है।